हमारे गांव में एक काली बिल्ली रहती थी। उसका नाम था काजल। काजल की चमकती हुई काली फर और बड़ी बड़ी प्यारी आंखें थीं। शरारती, समझदार और प्यारी बिल्ली थी। पूरे गांव के लोग उसे बहुत पसंद करते थे। लेकिन काजल को सबसे ज्यादा अच्छा लगता था बच्चों के साथ खेलना। हर दिन दोपहर को जब स्कूल की घंटी खत्म होती, तब तीन बच्चे, रवि, पिंकी और सोनू, दौड़ते हुए घर आते और सीधे काजल के पास पहुंच जाते। उन्हें देखते ही म्याऊ म्याऊ करके खुशी से उनके पास दौड़ जाती। फिर शुरू होता उनका मस्ती और खेल का समय। एक दिन खेलते खेलते कुछ